Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So, as you know, we have just talked about some parameters of social institution and we have discussed basically the meaning of social institution. Rather, you can say we have talked about the concept of social institution. And apart from that, we have already discussed some of the pertinent characteristics of social institution. So the topic, it was not completed. Now there are some other, you can say, pertinent characteristics which we are going to discuss today. And today in my lecture, as I have already mentioned, I will be talking about those very left out few characteristics. And today my main focus will be on the functions of social institutions. So talking in terms of the, you can say, some of the left out characteristics of social institutions, it is being said that the social institutions, they are basically structured. One more, I suppose we have already discussed two aspects or two characteristics of social institutions. The third aspect of social institution is that all the social institutions. So we have talked about the characteristic number third, that is going to be the social institutions, they are structured in nature. Getting my point? So as initially in my initial lecture, I have already discussed with all of you that when you talk in terms of these very social institutions, they are to some extent structured in nature. And that means all the social institutions, you talk about family, you talk about marriage, whatever the social institution you may be talking about, these very social institutions, they are having a sort of structure. That means they are structured. So you talk in terms of family, as we have already discussed, this family, it is also having a structure, father, mother, son and daughter, maybe they can maybe having grandfather and grandmother. So this is a set of structure of family. Same way you talk about the marriage, maybe you may be talking in terms of husband and wife, then there may be their sons and daughters. And all these very institutions, whatever we have narrated as of now, they are being supposed to have a pertinent set of social structure of their own. Getting my point? Yes. Now this point we have already taken up, but there are some other points which we need to discuss about the characteristics of social institutions. Point number four, which is very much important and you must understand, because this very point we have already talked about in our previous lectures, that these social institutions, they are structured in nature. Now point number four, with regard to the characteristics of social institutions, it is that these social institutions, they are unified in nature. They are unified in nature. So now see, when you are talking in terms of an organism, आप किसी भी इंसान की बात कर लो, एक इंसान में अलग अलग बॉडी के पार्ट्स होते हैं, जैसे कि मैंने पहले एग्जांपल आप लोगों के सामने रखे, एक इंसान के जितने भी बॉडी के पार्ट्स हैं, दे आर यूनाइटेड, दे आर कनेक्टेड टू ईच अदर. गेटिंग माय पॉइंट? एक बॉडी जो है, अगर मैं चल रहा हूँ, अगर मैं बात कर रहा हूँ, अगर मैं हाथों को मूव कर रहा हूँ, अब ये समझिए मुझे आपको पढ़ाना है, पढ़ाने के लिए मेरे अलग अलग जो बॉडी के पार्ट्स हैं वो कोऑर्डिनेट कर रहे हैं. मेरी टांगे चल रही है बोर्ड तक, तभी मैं बोर्ड पे लिख पा रहा हूँ. मेरा हाथ तभी बोर्ड पे लिखेगा जब मेरी टांगे मुझे यहां से यहां तक लेके जाएंगी. इट मीन्स टांगों का कनेक्शन, हाथों का काम करने के लिए टांगों की जरूरत पड़ेगी. गेटिंग माय पॉइंट? मेरे हाथ और जो मेरी टांगे हैं, अगर मुझे आप लोगों को पढ़ाना है, ये तब तक वैल्यूलेस होगा जब तक मैं अपने माउथ का इस्तेमाल नहीं करूंगा. गेटिंग माय पॉइंट? हाथ, टांगे, लेग्स, माउथ, आईज, ears, हर एक बॉडी का जो पार्ट है उसको एक दूसरे ऑर्गन के साथ मिलके काम करना पड़ता है. उस चीज को हम कहते हैं यूनिफाइड. क्या कहते हैं? यूनिफाइड. अगर आप बात करेंगे कि सोशल स्ट्रक्चर, इन सोशल इंस्टीट्यूशंस की, या सोशल स्ट्रक्चर जो हमने सोसाइटी में बनाया है, अगर आप फैमिली की बात करेंगे, मैरिज की बात करेंगे, किनशिप की बात करेंगे, पॉलिटी, रिलीजन, लॉ, एजुकेशन, इन सोशल इंस्टीट्यूशंस की बात करेंगे, इट इज बीइंग सेड दैट ऑल दीज वेरी सोशल इंस्टीट्यूशंस, दे आर यूनिफाइड इन. उसका क्या मतलब है? इट मीन जैसे एक इंसान के बॉडी के पार्ट मिले हुए होते हैं, यूनाइटेड होते हैं. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? सेम वे ये जो सोसाइटी के पार्ट्स हैं, ये भी एक दूसरे के साथ क्या है? मिले हुए हैं, दे आर यूनाइटेड. मैं एग्जांपल देता हूं, आपको यूनिफिकेशन समझ आ जाएगी. यूनिफिकेशन ऑफ दीज वेरी सोशल इंस्टीट्यूशंस. आप देखिए, हम फैमिली की बात करते हैं, इस फैमिली में आपके पास, मैंने बोला, वी आर हैविंग फादर, वी आर हैविंग मदर, इनके दरमियान सन एंड डॉटर होता है. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? सो ये बेसिकली है फैमिली. गेटिंग माय पॉइंट? अब मुझे एक बात बोलिए,
अब अगर ये एक फैमिली है, ये दूसरी फैमिली है, इसमें भी फादर है, इसमें भी मदर है, इनके पास डॉटर है, इनके पास सन है, ये यहाँ पे फैमिली, ये यहाँ पे फैमिली, अगर इस सन की शादी इस डॉटर के साथ हो जाती है, एक मीनिंग दूसरा इंस्टीट्यूशन बनेगा, मैरिज का इंस्टीट्यूशन बनेगा, लेकिन इस मैरिज के इंस्टीट्यूशन को अगर आप देखेंगे, इसको फैमिली के इंस्टीट्यूशन ने बनाया। बात समझ आ गई? या जब मैरिज होती है उसके बाद फिर से फैमिली बन जाती है। सो फैमिली मैरिज को बनाती है, मैरिज फैमिली को बनाती है। समझ आ गई मेरी बात? अब देखिए, इसके बाद लेट यू टॉक अबाउट रिलीजन। अब रिलीजन प्रैक्टिस कौन करते हैं? इंसान। इंसान निकलते कहां से है? फैमिली से निकलते। सो जितने भी ये सोशल इंस्टीट्यूशंस आप देखते हो बेटा, आप ये पाएंगे कि ऑल दीज विद दी सोशल इंस्टीट्यूशंस, दे आर यूनाइटेड। वो एक दूसरे के साथ मिलके काम करते हैं। जब सभी सोशल इंस्टीट्यूशंस यानी फैमिली मैरिज के साथ मिलेगी, मैरिज किनशिप के साथ, किनशिप रिलीजन के साथ, रिलीजन लॉ के साथ, लॉ एजुकेशन के साथ, जब ये सभी कोऑर्डिनेटेड मैनर में एक दूसरे के साथ मिलके काम करेंगे, जो ये हमारी सोसाइटी है, ये प्रॉपर तरीके से नॉर्मली फंक्शन करेगी। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? जितने भी, जैसे एक इंसान में अलग अलग ऑर्गन्स होते हैं, हर कोई अलग अलग जो आर्गन होता है वो अकेले अपने बलबूते पे कोई काम नहीं कर सकते, बल्कि उस आर्गन को अपना काम करने के लिए दूसरे आर्गन से क्या लेनी पड़ती है? हेल्प लेनी पड़ती है, मदद लेनी पड़ती है। सेम वे इफ यू बी टॉकिंग अबाउट द सोसाइटी, दिस सोसाइटी इज कंप्रेस ऑफ सो मेनी सोशल इंस्टीट्यूशंस एंड ऑल दी थ्री सोशल इंस्टीट्यूशंस, दे आर नॉट वर्किंग सेपरेटली, वो अलग होकर काम नहीं करते हैं, बल्कि दे आर ज्वाइनिंग हैंड्स विद ईच अदर। फैमिली ज्वाइनिंग हैंड विद मैरिज, मैरिज इज ज्वाइनिंग हैंड विद किनशिप, किनशिप इज ज्वाइनिंग हैंड विद रिलीजन, रिलीजन इज ज्वाइनिंग हैंड विद द लॉ, एजुकेशन, मार्केट, एंड देन अ सॉर्ट ऑफ कोऑर्डिनेशन इज बीइंग डिड्यूस्ड, एज ऑफ दैट वेरी कोऑर्डिनेशन हमारी जो सोसाइटी है वो आगे बढ़ पाती है। गेटिंग माय पॉइंट? एंड नाउ देयर इज द लास्ट पॉइंट, बेसिकली आई हैव फोकस टुडे ऑन द फंक्शंस, बट सम ऑफ द पॉइंट्स ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स दे वर लेफ्ट आउट, आई विल बी टॉकिंग अबाउट द लास्ट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशंस। सो लास्ट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन इज दैट ऑल दीस वेरी सोशल इंस्टीट्यूशंस अबाउट व्हिच वी हैव डिस्कस्ड हियर इन द क्लास, दे आर बीइंग सेड दैट दे आर वैल्यू लेडन, दे आर वैल्यू लेडन। हर एक सोशल इंस्टीट्यूशन में अगर आप देखेंगे, उसके साथ एक वैल्यू को अटैच किया गया है। क्या किया गया है? वैल्यू को अटैच किया गया हर एक सोशल इंस्टीट्यूशन के साथ। उसका क्या मतलब है वैल्यू अटैच होना, किसी वैल्यू लेडन होना? एक होता है वैल्यू फ्री, मीन्स इसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, गेटिंग माय पॉइंट। दूसरा होता है वैल्यू लेडन, दैट मीन्स इसके साथ कोई ना कोई काम इसके हवाले किया गया है, जो इसको बोला गया है आपको करना है, उसको हम बोलेंगे वैल्यू लेडर। आप फैमिली की बात करें, कल मैंने आपको यहाँ पे बोला था द मेन फंक्शन ऑफ फैमिली इज टू सोशलाइज, इट मींस फैमिली इज हैविंग वैल्यू टू सोशलाइज। सोशलाइज जो जितने भी बच्चे पैदा होते हैं आपके घरों में, हमारे घरों में, हमारी सोसाइटी में, उनको सबसे पहले द फर्स्ट सोसाइटी ऑफ द यू कैन से ऑफ ए न्यू बॉर्न बेबी इज हिज फैमिली। पहली सोसाइटी, पहला समाज जो एक छोटा बच्चा अपनी सोसाइटी में, जिसमें वो घूमता है, सीखता है, चलता है, फिरता है, नर्चर होता है, सोशलाइजेशन उसकी हो जाती है, दैट इज फैमिली। सो फैमिली इज द फर्स्ट सोसाइटी टू विच ए चाइल्ड इज बीइंग सोशलाइज्ड, इंट्रोड्यूस्ड। गेटिंग माय पॉइंट? सो फैमिली का काम सोशलाइज, इट मींस फैमिली के साथ क्या अटैच है? वैल्यू अटैच, इट इज वैल्यू एडेड, इट इज नॉट समथिंग ऑर्डिनरी टर्म जिसको हम चाहिए उठाया सोसाइटी से बाहर निकाल के फेंक देंगे, बिकॉज इसके साथ हमने एक वैल्यू को अटैच करके रखा है, बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन हमने सोसाइटी में इस सोशल इंस्टीट्यूशन को दिए। इट मीन इस इंस्टीट्यूशन के बगैर हमारी सोसाइटी एग्जिस्ट नहीं। दैट इज द मेन रीजन, दैट इज द मेन रीजन। इफ यू गो एनीवेयर थ्रू आउट द होल वर्ल्ड, पूरे दुनिया में कहीं पे आप चले जाइए, यू विल विटनेस इन होल वर्ल्ड, इन होल यूनिवर्स, देयर यू विल विटनेस देयर विल बी अ सॉर्ट ऑफ फैमिली। इसका पैटर्न चेंज हो सकता है, पैटर्न में आपके पास कहीं पे न्यूक्लियर हो सकता है, ज्वाइंट हो सकता है, एक्सटेंडेड हो सकता है, कहीं पे सिंगल पेरेंट फैमिली हो सकता है, कहीं पे ब्लेंडेड फैमिली हो सकता है, बट फैमिली हर एक जगह पे आपको मिलेगी, बिकॉज इट इज अ वैल्यू लेडन टर्म एंड इट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट टर्म। दैट इज वाई अगर आप दुनिया के किसी भी, आप अंडर डेवलप्ड कंट्रीज की बात करिए, डेवलपिंग कंट्रीज की बात करें, या डेवलप्ड कंट्रीज की बात करें, जहां पे भी आप दुनिया में जाएंगे वहां पे आपको फैमिली देखने को पैटर्न चेंज हो सकता है, साइज एंड स्ट्रक्चर चेंज हो सकता है, पर्सपेक्टिव चेंज हो सकता है, मेथोडोलॉजी फैमिली की चेंज हो सकती है, लेकिन फैमिली आप पूरी दुनिया में जहां पे आप जाएंगे वहां पे फैमिली पाएंगे। सेम वे मैरिज की बात करिए, मैरिज को कौन सा वैल्यू अटैच है? प्रोक्रिएशन का वैल्यू, प्रोक्रिएशन का वैल्यू।
अब जो मैरिज होती है हमारे पास किसी दो इंसान के दरमियान शादी होती है, दे आर सपोज टू प्रोक्रिएट, उनको कहा जाता है दे विल बी प्रोड्यूसिंग द ऑफस्प्रिंग्स, वो बच्चे पैदा करेंगे। नाउ क्वेश्चन मे बी पोस्ड, अ क्वेश्चन मे बी पोस्ड सर, यू से दैट द फंक्शन ऑफ प्रोक्रिएशन इज अटैच्ड टू मैरिज, क्या शादी के बगैर रिप्रोडक्शन नहीं हो सकती? हो सकती है रिप्रोडक्शन शादी के बगैर, इफ देयर विल नॉट बी निकाह, इफ देयर विल नॉट बी मैरिज, उसके बगैर भी रिप्रोडक्शन हो सकती है, बट दैट वेरी रिप्रोडक्शन विल बी इललीगल, that very reproduction will not be accepted by the society. That means agar reproduction proper tarike mein hame chahiye, procreation proper tarike mein hame chahiye, we need marriage, a proper set of social institution jo usko legalize karta hai, jo usko social approval deta hai, you can have a type of procreation. To is marriage ke bagair agar bacche kisi ne unmarried bandhu ne bacche paida kiye, unko bola jayega, unko society accept nahi karegi. Are you getting my point? Because marriage is giving that kind of bond, that kind of procreation social approval. Getting my point? So you talk about all these very social institutions, they are very much important, and we cannot expect a society, we cannot visualize or consider a society without these very social institutions. Getting my point? So these are some of the social institutions which highlighted in generality what basically social institution is. We have already talked about the meaning and concept. By going through all these very characteristics, you might be having a kind of clear picture of this very concept. Now, there is one more important parameter about the social institutions, that is why these social institutions, they exist. क्यों हम इनकी बात करते हैं? हमने इनके बारे में अभी we have taken up more than 3 classes in order to discuss the social institution. ये हम क्यों डिस्कस करते हैं? What is the reason behind? How much important these social institutions are? So इसकी इंपॉर्टेंस को अगर हमें समझना है, let me go through some of its functions. हम इसकी कुछ functions डिस्कस करते हैं, उसके बाद आपको समझ आ जाएगा how much important these social institutions are. So the first function, first role which is being performed by all these very social institutions, जो भी आपकी society में social institutions हैं, you talk about family, marriage, kinship, because you have to remember them all. आपको हर एक चीज को इसमें से याद रखना है, ज़बानी याद रखने के हमें किन की बात की, you are talking about family, you are talking about marriage, you are talking about kinship, law, religion, polity, education, you are talking about the market. अगर आप किन की बात करेंगे, all these very social institutions, they are performing their functions. They are performing a particular role. जब तक वो अपना role perform नहीं करेंगे, तब तक जो हमारी society है, that may not move ahead, that may not progress. So let me check out what is the function which is being performed by these very social institutions. So the first function which is being performed by the social institutions is that it simplifies the social behavior. Number one, it simplifies the social behavior, or you can say it is governing the social behavior, governing or modifying the social behavior. जो ये social institutions होते हैं हमारी society में, एक इंसान जब society में जन्म लेता है, जन्म तो वो अपनी family में लेता है, लेकिन ये इंसान जो होता है, इस इंसान में he is having multiple, he or she, they may be having multiple desires. उनमें बहुत किस्म की ख्वाहिशात हो सकती हैं. इन ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए a person may go up to any length and breadth. एक इंसान किसी लेवल तक जा सकता है अपनी इन desires को फुलफिल करने के लिए. तो कभी कभार क्या होता है, एक इंसान फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास ये फैमिली है, फादर मदर है, इनके पास सन है, इस बेटे को पैसे चाहिए. ये पैदा तो हो गया, पैदा होने के बाद इसको कहते हैं कि इसको पैसे चाहिए, दैट वेरी चाइल्ड नीड सम सॉर्ट ऑफ मनी, इसको कुछ पैसे चाहिए. पैसे मिलेंगे कहां से? देयर आर टू वेज टू जनरेट द मनी. एक इसके पास इलीगल तरीका, दूसरा इसके पास इलीगल तरीका. इलीगल तरीके में ये कोई क्राइम करेगा, ये कहीं पे चोरी करेगा, वहां से पैसे उठा के लेके आएगा और क्या काम करेगा, अपनी डिजायर्स को बात समझ आ गई. तो अगर इसने लीगल तरीके से पैसे कमाए, हमारी सोसाइटी में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, हमारी सोसाइटी में कोई इश्यू नहीं है. बट इसने अगर इलीगल तरीका इस्तेमाल किया, किसके लिए? पैसा
हासिल करने के लिए, आर यू गेटिंग माय पॉइंट, इलीगल तरीका अगर इसने इस्तेमाल किया पैसा हासिल करने के लिए, दैट कैन क्रिएट द प्रॉब्लम विद इन आवर सोसाइटी। सो अब आपको ये समझना है, ये जो सोशल इंस्टीट्यूशंस हैं, ये जो बच्चे हमारी सोसाइटी में जितने भी लोग हैं, अगर आप मेजोरिटी ऑफ पीपल उनकी तरफ तवज्जो देंगे, मेजोरिटी ऑफ द पीपल दे आर नॉट डूइंग द बैड थिंग्स, दे आर नॉट डूइंग द क्राइम्स, दे आर नॉट कमिटिंग द क्राइम्स, वो क्राइम नहीं करते हैं, बल्कि 90% या 95% जो लोग हमारी सोसाइटी में है, आप उनको देखेंगे, दे आर डूइंग ए सॉर्ट ऑफ नॉर्मल टाइप ऑफ, यू कैन से दे आर कैरिंग फॉरवर्ड नॉर्मल टाइप ऑफ वर्क और असाइनमेंट एज ऑफ व्हिच दे आर अर्निंग, वो नॉर्मली काम करते, कोई मजदूरी करेगा, कोई दुकान चलाएगा, कोई जॉब करेगा। सो इसमें हमारे पास खाली 5% या 10-10% वो लोग मिलेंगे जो दूसरा तरीका इस्तेमाल। इट मीन्स ये लोग क्यों बुरे काम को छोड़ के अच्छे काम को तरजीह देते, पहला क्वेश्चन ये है। ये लोग क्यों नहीं, देखिए बुरे काम को अगर इंसान फॉलो करेगा शॉर्ट टर्म में पैसे कमा सकता है, चोरी करके शॉर्ट टर्म में पैसा कमा सकता है, डाका डाल के शॉर्ट टर्म में पैसा कमा सकता है, लेकिन इरेस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट अगर उनको लगेगा मैं गलत काम करके शॉर्ट टर्म में एक सेकंड में जो मैं एक साल में पैसा कमाऊंगा वो मैं एक घंटे में पैसा कमा सकता हूँ चोरी करके डाका डाल के, लेकिन ये इंसान चोरी क्यों नहीं करता है, ये मेहनत क्यों करता है, रीजन क्या है, इसका जो बिहेवियर है इसके बिहेवियर को गवर्न किया गया है, इसके बिहेवियर को मॉडिफाई किया गया है, इसके बिहेवियर को सिंपलीफाई किया है, किसने गवर्न किया है, किसने सिंपलीफाई किया है, दीज वेरी सोशल इंस्टीट्यूशन, ये सभी सोशल इंस्टीट्यूशन मिलके इस बंदे को समझाते हैं, अगर आपने गलत तरीका चूज किया इसके लिए पैसा कमाने के लिए, सो व्हाट विल हैपन, पुलिस विल अरेस्ट यू, सोसाइटी में आपकी बेइज्जती होगी, आपको सोसाइटी में ताने सुनने पड़ेंगे, आपके साथ सोशल बायकॉट किया जाएगा। इट मींस को पता है चोरी करना गलत काम से मैं जल्दी पैसे कमा सकता हूँ, अच्छे काम से मुझे बहुत टाइम लग सकता है पैसा कमाने में, बट इरेस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट गलत काम नहीं करता है। रीजन क्या है, ये सोशल इंस्टीट्यूशंस इसके जहन को नॉक करते हैं हर लम्हा हर सेकंड हर घड़ी, और इसको ये समझाते हैं अगर आपने गलत तरीका क्या किया इस्तेमाल किया किसके लिए, पैसा कमाने के लिए, आपको सोसाइटी में कोई इज्जत। इट मीन्स अगर आप सोसाइटी में अभी आप मेरे क्लास में हो, आप चुपचाप बैठ के मेरा क्लास सुन रहे हो, आप क्लास एग्जाम देकर आप चीटिंग नहीं करते हो, आप चोरी नहीं करते हो, उसके पीछे जो रीजन है, रीजन यही है आपके बिहेवियर को इन सोशल इंस्टीट्यूशन ने क्या करके रखा है, मॉडिफाई करके रखा है। और वो लोग जो क्राइम करते हैं, यूजुअली आप देखेंगे जो क्रिमिनल्स होते हैं, जो मर्डरर्स होते हैं, जो थीव्स होते हैं, आप उनको देखिए, उनमें कहीं ना कहीं पे आप इन सोशल इंस्टीट्यूशन की कमी पाओगे, या कोई बंदा उसके माँ बाप नहीं थे, उसको किसी ने पेवमेंट पे छोड़ा था और उसकी सोशलाइजेशन फैमिली में वही मतलब होता है, वो मर्डरर बन जाता है, उसमें इमोशंस एंड फीलिंग्स। अब यूजुअली एक रिलेशन है इस चीज के साथ, कोई बंदा जो फैमिली से बाहर, यानी जो आर्फन होता है कोई बंदा, जिसको कोई ये नहीं आर्फन, आई डोंट मीन दैट वो वाले आर्फन जिनका कोई केयर टेकर नहीं होता है, गेटिंग माय पॉइंट, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पैदा होने के बाद उनको थ्रू ऑफ किया जाता है, जो इलीगली बिगेटेड बच्चे होते हैं यूजुअली हमारी सोसाइटी में या बाकी सोसाइटीज की आप बात करेंगे, या कुछ पैसे ऐसे होते हैं जिनको हम पेमेंट्स पे फेंकते हैं और वहां पे उनको इस फैमिली का साया नहीं मिलता है, जब फैमिली का साया नहीं मिलेगा उनको राइट एंड रॉन्ग कोई नहीं सिखाता है, उनको गुड एंड बैड कोई नहीं सिखाता है, उनको व्हाट नीड टू डू व्हाट नीड नॉट टू डू कोई नहीं सिखाता है, और उनमें क्या होता है, इट मींस एक वाला एस्पेक्ट उनकी जिंदगी से चला गया, दैट इज द मेन रीजन इनका बिहेवियर मॉडिफाई नहीं होता, इनका बिहेवियर गवर्न नहीं होता, इनका बिहेवियर सिंपलीफाई नहीं होता है, एंड इन ड्यू कोर्स ऑफ टाइम व्हाट दे आर डूइंग दे मे कमिट अ सॉर्ट ऑफ, वो क्या कर सकते हैं, वो एक क्राइम कर सकते हैं। आर यू गेटिंग माय पॉइंट, नंबर वन। नंबर सेकंड इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ फैमिली इज दैट इट इज प्रोवाइडिंग द रेडीमेड फॉर्म्स ऑफ सोशल रिलेशंस। नंबर सेकंड इट इज इंपॉर्टेंट आर इट्स फंक्शन इज दैट इट इज प्रोवाइडिंग द रेडीमेड फंक्शन ऑफ सोशल रिलेशंस। रेडीमेड forms of social relations, ready-made forms of social relations. Ready-made means बनी बनाई। आप लोग शॉप पे जाते हो, आप लोग जब कुछ कोई कपड़ा खरीदते हो, कपड़ा खरीदने के टाइम पे आप क्या काम करते हो, कुछ कपड़े आप ऐसे खरीदते हो जिनको आपको स्टिच करना पड़ता है, ठीक, उनको बनाना पड़ता है। कुछ कपड़े आप ऐसे लाते हो जो आप दुकान पे जाते हो रेडीमेड होते हैं, आपको उनको स्टिच करना नहीं पड़ता, गेटिंग माय पॉइंट।
सो ये जो सोशल इंस्टीट्यूशंस हैं, इन सोशल इंस्टीट्यूशंस के पीछे क्या बोला गया है, इन्होंने एक क्राइटेरिया बना के रखा, एक सांचा इन्होंने बना के रखा है, एक स्ट्रक्चर इन्होंने बना के रखा है इन सोशल इंस्टीट्यूशंस, यानी इनके पास इनके अंदर सोशल रिलेशंस ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है, इनके पास फॉर्म्स ऑफ सोशल रिलेशंस ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है, वो भी रेडीमेड फॉर्म्स ऑफ सोशल रिलेशंस है। मैं समझाता हूँ रेडीमेड फॉर्म्स ऑफ सोशल रिलेशंस क्या होती है, थोड़ा सा ध्यान रखिए। देखिए, जब भी कोई बंदा सोसाइटी में जन्म लेता है, आप लोगों ने अभी सोसाइटी में जन्म लिया, जन्म लेने के बाद आप सभी यंग हो, आपकी शादी नहीं हुई है, लेकिन अभी आपके जहन में ये है हम बड़े हो जाएंगे, जो होते हैं बच्चे उनको ये पता है बड़े होने के बाद हमें क्या करनी है, शादी करनी है, बच्चों को पता है, कोई फीमेल है उसको पता है मैं कॉलेज जाती हूँ, कॉलेज जाने के बाद मैं बड़ी हो जाऊंगी, बड़ी होने के बाद मुझे शादी करनी है, शादी करने के बाद मुझे बच्चे होंगे। ये ऑलरेडी एक रेडीमेड फॉर्म ऑफ सोशल रिलेशन है जो बच्चे को इसकी सोशल इंस्टीट्यूशन सिखाते हैं कि जब आप बड़े हो जाओगे आपको क्या करना है। इसके साथ और एक चीज मैं अटैच करना चाहूंगा, दो चीजें यहाँ पे मैं ग्रिप करूंगा। एक, ये सोशल इंस्टीट्यूशन इज इम्पोर्टेंट बिकॉज इट प्रोवाइड्स रेडीमेड फॉर्म ऑफ सोशल रिलेशनशिप, और ये क्या प्रोवाइड करता है, इट प्रोवाइड्स रेडीमेड फॉर्म ऑफ सोशल रोल, ये रेडीमेड फॉर्म ऑफ सोशल रोल प्रोवाइड करता है। दो चीजें, एक ये सोशल रोल प्रोवाइड करता है, दूसरी सोशल रिलेशन। इसको थोड़ा सा अंडरस्टैंड करिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको अंडरस्टैंड करना जरूरी है। अब यहाँ पे थोड़ा सा देख लीजिए, अगर आप बात करेंगे रेडीमेड फॉर्म्स की, कोई बच्चा जब इसने जन्म लिया घर में, इसको फैमिली का कोई कंसेप्ट होता ही नहीं है, गेटिंग माय पॉइंट, फैमिली में जन्म लेने से ये खुद ही बेटा बन जाता है ना बेटा, और इसमें इसके घर में जो ऑटोमेटिकली जिनसे इसने जन्म लिया वो इसके क्या बनते हैं, इसके घर में अगर भाई बहन है वो इसके क्या बने, सो ऑटोमेटिकली रेडीमेड इसमें क्या थे, इसको फादर किसी को बनाना नहीं पड़ा, इसको मदर किसी को बनाना, इसको भाई और बहन किसी को बनाना, बल्कि ऑटोमेटिकली जब इसने क्या ली, जन्म लिया, जन्म लेने से इसके रेडीमेड क्या बने, रिलेशन बनी ना इसकी, खुद ही सोशल रिलेशन इसकी बनी, इसने जन्म लिया। मान लो अब इसके अंकल किनशिप में आते हैं ना, रिलेशनशिप में, इसको उनको बनाने के लिए कुछ पैसे देने पड़े, उस कल्टीवेशन करनी पड़ी, उनको पैदा करना पड़ा, नहीं करना पड़ा, वो सोसाइटी में ऑलरेडी एग्जिस्टिंग, वो ऑलरेडी क्या थे, आपको कपड़े पहनने, थोड़ा सा बात समझे, कपड़े पहनने, आपने कपड़ा लगाया, आप गए टेलर के पास स्टिच कराया, इट मींस आपने खुद वो बनाया ना। तो अब यहाँ पे देखिए, एक बंदा पैदा हो गया, उसको अंकल नहीं है, वो बोलेगा मेरा कोई अंकल बनेगा, इट मींस वो अंकल को बनाना चाहते, वो अंकल को ढूंढता है। लेकिन जब आप लोग पैदा होते हो, हमें ये नहीं बोलना है हमें अंकल चाहिए, हम ये नहीं बोलते हमें पापा चाहिए, हम ये नहीं बोलते हमें मम्मा चाहिए, बल्कि ऑटोमेटिकली जब हमने जन्म लिया, ऑटोमेटिकली हमारे पास क्या होती है, पापा भी होता है, ब्रदर भी होता है, अंकल भी होता है, गरीब पर तो जितने भी सोशल रिलेशंस हमारे पास होते हैं ऑटोमेटिकली हमारे पास गरीब खुद ही आ जाते हैं, हमारे पास क्या आती है, रेडीमेड रिलेशंस देते कौन है, फैमिली देती है, मैरिज देती है, किनशिप देती है, रेडीमेड रिलेशन, एक तो रेडीमेड रिलेशन फैमिली इंस्टीट्यूशन देते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट रोल समझे, इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशंस, दीज इंस्टीट्यूशंस दे आर गिविंग अ सेट ऑफ रेडीमेड सोशल रोल, सोशल रोल देते हैं ये सोसाइटी में। आपको पता है व्हाट इज रोल, रोल बेसिकली मींस द फंक्शन परफॉर्म बाय अ स्टेटस, एक स्टेटस कौन सी फंक्शन परफॉर्म करेगा उसको कहते हैं रोल। हस्बैंड क्या काम करेगा, वाइफ क्या काम, डॉक्टर को पेशेंट को ट्रीट करना है, गेटिंग माय पॉइंट, इट इज हिज रोल, ठीक है, डॉक्टर उसका स्टेटस है, ट्रीटिंग पेशेंट उसका रोल है, टीचर इज स्टेटस, प्रोफेसर इज स्टेटस, लेकिन टीचिंग स्टूडेंट्स इज रोल, बात समझ आ रही है। अब सोसाइटी में जब भी कोई इंसान पैदा होता है, आप लोग अभी छोटे हो, जब भी बच्चे छोटे होते हैं जिनकी शादी अभी नहीं हुई है, उनको ये नहीं पता होता है शादी के बाद क्या करना है, समथिंग लाइक दैट, फिर सोसाइटी में आगे कैसे बढ़ना है, लेकिन ये इंस्टीट्यूशंस उनको मेंटली प्रिपेयर करा के रखते हैं, उसको आप बड़े हो जाओगे, यू लड़के को बोलते हैं यू हैव टू बी अ हस्बैंड, आपको अर्न करना है, ब्रेड को अर्न करना है, आपको कमाना है, और लड़की को बोला जाता है यू हैव टू बी अ मदर, यू हैव टू टेक केयर ऑफ योर फैमिली, आर यू गेटिंग माय पॉइंट, आई डोंट मीन दैट के रोल्स क्या ये प्रीफिक्स्ड रोल्स है, अच्छे हैं बुरे हैं, मैं रोल्स की बात यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ, मैं ये बात कर रहा हूँ ये सोशल इंस्टीट्यूशन से जब भी कोई इंसान पैदा होता है, ये इसको रेडीमेड फॉर्म में रिलेशन देते हैं, और रेडीमेड फॉर्म में इसको क्या प्रोवाइड करते हैं,
सोशल रोल्स प्रोवाइड करते हैं. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? अपार्ट फ्रॉम दैट देयर आर सम अदर यू कैन से फंक्शंस ऑफ दीस वेरी सोशल इंस्टीट्यूशंस. वन इंपॉर्टेंट फंक्शन इज दैट दे आर प्रोवाइडिंग अ सॉर्ट ऑफ कोऑर्डिनेशन एंड स्टेबिलिटी इन टोटल कल्चर. एक किस्म का ये कोऑर्डिनेशन प्रोवाइड करते हैं और एक किस्म की स्टेबिलिटी हमारी सोसाइटी में प्रोवाइड करते हैं कल्चर के तहत, कल्चर के रिगार्डिंग. एंड लास्ट वाला जो इसका फंक्शन है, दैट इज these social institutions, they are controlling the behavior of their, you can say, of the individuals of the society. Are you getting my point? Yes. So these two points, they are untouched. I will be talking about them in tomorrow's lecture. Thank you very much. Stay blessed.